फ्रेंड्स, ये आए हम लोगों के पेंट्स हो गए सूख गए और आज हम लोगों ने यहाँ पे इसको वो करने के लिए पक्का करने के लिए यहाँ पे मिट्टी डाली, ऊपर से पानी डाली। अब ये जगह होगी बिल्कुल सीधी। ये भी अभी हम लोग करेंगे थोड़ी देर के बाद। और ये देखिए हम लोगों ने फाइनली राट ऑर्डर डाल लिया इसमें। देखिए इसने मेरे दादाबू को मार दिया कट उनके हाथ पे। और अभी हम लोग यहाँ पे लगाते हैं ये झूले, एक सीढ़ी, एक यहाँ पे और एक यहाँ। ये गाइस लग नहीं रही, लग गई। एक को लाएंगे यहाँ। देखिए राठौर यहाँ पे बड़ा खुश लग रहा है। इस दरवाजे के अंदर ही फंस गया। ये लग गया। ये लग नहीं रहा, लग गया। और नीचे दो सीढ़ियाँ ये रही। ये मैं इनकी सेटिंग कर रहा हूँ। लग गया। अब ये और ये लगेंगे नीचे। ये एक यहाँ पे, ये एक लग गया। ये लग गए और अब लगाते हैं इनको।
ये यहाँ पे है। ये रंग लग गए हैं और ये देखिए ये यहाँ पे आके कितना परेशान लग रहा है और ये इनके खाने वाली टोलियां हैं और ये देखिए यहाँ पे कितनी गौर से देख रहा है इन सामानों की तरफ ये ये अ, दरवाजे खुलेगा तो नहीं जाना। अंदर को दरवाजे खोलो। और ये हम लोग कॉकटेल अब एक कॉकटेल वहां पे है एक कॉकटेल यहाँ पे आ गया और ये उन्होंने मोरों के पिंजरे में कबूतरों के पिंजरे में वहां मिट्टी डाली है और ये व्हाइट वाला कॉकटेल अब यहाँ पे ही है ये दूसरा कॉकटेल यहाँ पे आ गया और ये रहे हम उनके लव बर्ड ये यहाँ पर 3 है मछलियां अंदर है इसके और यहाँ मुर्गे मुर्गे निकले हुए हैं और वो रहे हम लोग के कबूतर इसके अंदर ये तीनों गीले हुए पड़े हैं खुद ही अंदर नहाए हैं और ये इनका बाजरा पड़ा हुआ है